अगर उबले हुए आलू है आपके पास तो ना 5 से 10 मिनट काफी है इसे बनाने के लिए। तो सबसे पहले उबले हुए आलू को मैश करके मैंने इसमें डाल दिया चिली फ्लेक्स, ऑरिगेनो, नमक और 3 बड़े चम्मच कॉर्नफ्लावर। अब और कुछ नहीं डालना है, बस इतनी चीजें डाल करना इसे शेप दे देंगे। अगर आप चाहो तो आप इसमें चीज भी डाल सकते हो, पर मैंने नहीं डाला है क्योंकि बिना चीज के बिना काफी अच्छा लगता है। गरम गरम तेल में गैस को मीडियम फ्लेम पे रख के इसे अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। और अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक